हमारे पास ये है तूफ़ान का सीलिंग फ़ैन है जो कि कोलकाता का बना हुआ है। इसमें 2 वेरिएंट आते हैं, एक कोलकाता एक हैदराबाद। तो इसमें भी प्रॉब्लम क्या है पंखे में, मैं आपको बताता हूँ कि ये देखो, पहले तो ये पंखा जाम है। अब इसमें आप एक चीज़ पकड़ सकते हो, इसमें 2 कंडीशन में ये जाम होते हैं। एक तो अगर आपका पंखा ऐसे में जाम है तो बंद है, ये पंखा भी चल नहीं रहा और मैं इसको ऐसे नचा रहा हूँ यहाँ से, तो जाम है, मीन्स इसका बेयरिंग ख़राब है। अगर ये ऐसे, अगर मान लो ये पंखा बंद है और ये मतलब फ्री होता ये वाला, और उसके बाद अगर इसमें सप्लाई बिजली का करंट देने पे ये अगर नहीं चलता उस टाइम पे, तो सापट का प्रॉब्लम है। अब सापट का प्रॉब्लम क्या है तो बताता हूँ। सापट कैसे आप पता कर सकते हो, सापट इसका ख़राब है। जैसे अभी ये वाला पंखा है, ठीक है, तो इसका मैंने एक सापट अभी चेंज करा रिसेंटली। देखो यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, थोड़ा सा ब्लर होगा। देखो सापट कटा हुआ है, ऊपर भी कटा हुआ है और नीचे की साइड भी कटा हुआ है। तो ये सापट जब कट जाता है तो जो बेयरिंग होता है, बेयरिंग 6201 6202, तो इस पे अच्छे तरीके से वो रोटेट नहीं होता है, जिसकी वजह से पंखा बार बार जाम होता है। ठीक है, तो ये एक प्रॉब्लम होता है पंखे में, सापट की वजह से आता है। तभी ये मेरे पास पंखा है, इसको हम खोल के इसका बेयरिंग चेंज करेंगे। अगर उसके बाद भी प्रॉब्लम आता है तो सापट का इसमें काम करेंगे। तो वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो लाइक कर दे, शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और कोई भी मतलब डाउट्स हो तो कमेंट करके आप मेरे से पूछ सकते हो।